क्या आप ट्रेन चलाते हैं, मतलब ये आप ही ट्रेन चलाएंगे? हाँ हमें चलाएंगे, लोको पायलट है यार। देख सकते हो मेरे साथ जुड़ चुके हैं लोको पायलट। तो मुझे एक बात बताइए, हम सवाल पूछ सकते हैं आपसे? बिल्कुल पूछिए। हम ये पूछना चाहते हैं कि जो आप ये ट्रेन चलाते हैं तो क्या डेंजर काम होता है, मेहनत करते मतलब मेहनती वाला काम होता है ये सब? भाई मेहनत का काम तो काफ़ी है, ट्रेन चलाते ही हैं, कभी भी रिस्क है, पलट जाए उलट जाए, समझ रहे हो ना। तो मुझे ये बताइए, ये ट्रेन कितनी स्पीड में चलाते हैं आप लोग? नॉर्मल यार, जो स्पीड में सब गाड़ी चलाते हैं वो स्पीड में हम भी चलाते हैं यार। तो ठीक है, तो 2-3 हज़ार 5-6 हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा चलता होगा ना? हाँ चलाते हैं ना, 8-9 हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से लाके लॉन्चर लिए है ना, डायरेक्ट चांद पे लैंड मारेंगे। टिकट कटाए हो? क्या फालतू सवाल, चोरी मार क्यों दो, चला जाए यार फटाक से। गलत बात है, गलत है। ठीक है। बहुत सही बात।